हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं वरदान ग्रुप यूट्यूब चैनल। मैं करण कुमार मदेसिया और मैं अपने घर से काफ़ी दूर हूँ, हॉस्टल में हूँ। और हमारे हॉस्टल में एक कूलर ख़राब पड़ा था। मैं आपको दिखा दूँ, इसको हम लोग खोले हैं और पीछे से आप दिखा दीजिए कि इसमें जो देखिए दोस्तों, हम लोगों के घर में जो लगा होता है, सोचिए इसमें जानवर कैसे रहते होंगे और कीड़े मकोड़े कैसे रहते होंगे और ऐसे रोटेट करता होगा और इसी में रहते होंगे। मेरे दोस्तों, मैं आपको बता दूँ इस कूलर का जो बैंडिंग होता है वो बता नहीं रहा है, तो आइए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और इसका वीडियो हम लोग अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। तो हमारे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक शेयर कमेंट करें ताकि हम लोग इससे अच्छा वीडियो अपलोड करके लाते हैं। जय हिंद दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल वरदान ग्रुप।